नमस्ते मित्रों, हमारे नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, हम आज आपको ऐसी कहानी सुनाते हैं। शानदार बंगले का एक कमरा। कमरे के अंदर से आ रही है आवाज़। इस बात को एहसास करवा रही है कि शायद कमरे में कोई प्रेमी जोड़ा है, जो शायद इस वक्त एक दूसरे में खोया हुआ है। बिस्तर पर इधर उधर बिखरे हुए कपड़े और कमरे से आ रही है खुशबू। किसी भी प्रेमी जोड़ों के एक दूसरे के करीब होने को दिखाने के लिए काफ़ी था, लेकिन बिस्तर पर इस वक्त बात कुछ और थी। लड़की एक तरफ करवट लेकर अपने आंसू को पोंछ रही थी। अपने आप को उसने ब्लैंकेट से कवर कर रखा था, जबकि लड़का सिगरेट के कस धुएं में उड़ाते हुए अपने मोबाइल में कुछ देख रहा था। थोड़ी देर में लड़की ने अपने आप को संभाला और वह भी बिस्तर की टिक लेकर बैठ गई। लड़का एक शेक उसके तरफ बढ़ाते हुए कहता है, यह तुम्हारे इस महीने का पेमेंट। लड़की उसे चेक को देखती है और फिर अपने हाथ बढ़ाकर उसे चेक को ले लेती है। लड़का ने उस लड़की को देखा। उसके कंधे पर उसके दिए हुए निशान को देखकर उसने अपने अंगूठे से उसे सहलाते हुए कहा, कल ऑफिस आने से पहले आराम कर लेना। लड़की कुछ कहती है। उससे पहले ही लड़का एक बार और उस पर हावी हो चुका था और शेक जो उस लड़की के हाथ में था, उसके हाथ से कुछ कर बिस्तर के नीचे गिर चुका था। यह है पंछी सेठी और लड़के का नाम है विक्रांत जी। विक्रांत जी उम्र 19 साल, मस्कुलर बॉडी, बालों में कहीं कहीं गोल्डन रंग। एक बड़ी कंपनी का CIO है। पंछी उसकी असिस्टेंट है। पंछी सेठी उम्र 23 साल, निहायत खूबसूरत, भूरी बड़ी आंखें, अपने अम्मा और अप्पा की लाडली। विक्रांत के घर में एक भी औरत नहीं है। उसके दादाजी, उसके पापा, चाचा, यहाँ तक के चाचा का बेटा है। उसके बड़े भाई रुद्र सिंह, उसका भी तलाक हो चुका है और अच्छी खासी रकम की डिमांड की थी उनकी बीवियों ने। तब से ही विक्रांत को लगने लगा कि औरतें सिर्फ पैसों के लिए किसी मर्द के पास आती है और वह पंछी को भी यही समझाता है। विक्रांत सुबह सुबह अपने ऑफिस में अपने काम में व्यस्त था। जब पंछी उसके केबिन में आती है, उसके सामने कॉफ़ी टेबल पर रखकर उसके शेड्यूल को उसके सामने बताया। सिद्धांत उसके चेहरे को देखता है। कल के थकान उसके चेहरे पर नजर आ रही थी, पर फिर भी आज ऑफिस आई थी। पंछी, अगर आप आज थोड़ी देर से आती तो आपकी सैलरी कोई नहीं कटता। विक्रांत ने कहा, नो सर, आई एम ओके। कहकर पंछी ने एक मुस्कुराहट दी
और सिद्धांत के ही केबिन में मौजूद अपने डेस्क पर जाकर बैठ गई। पता नहीं क्यों पिछले कुछ दिनों से सिद्धांत नोटिस कर रहा था, पंछी पहले की तरह नहीं रह गई है और पहले से कम हंसती है। जितना पूछे उतनी ही बातें करती है। कुछ देर बाद उसने अपने सर को झटका और अपने काम में व्यस्त हो गया। पंछी अपने मोबाइल में एक तस्वीर को देखकर अपने आँखों में नमी लिए अपने आप से कहती है, कुछ नहीं होगा अप्पा, आपको आपके लिए चाहे जितनी बार अपने आप को बेचना पड़े मैं बेच दूंगी, पर देखना इस बीमारी से आपको छीन लूँगी। उसने अपनी माँ को कॉल लगाया और बताया कि उसे पैसे भेज रही है और फ़ोन कट करने के रख दिया। पंछी अपना काम करके केबिन में निकलने से पहले एक बार विक्रांत से कहती है, सर क्या मैं जा सकती हूँ? मिस पंछी, आप मुझे स्टर करती है, साथ में पिए भी हो आप मेरी। आपका काम तब तक होता है जब तक कि मैं मेरा काम चलेगा। जी सर। पंछी जाकर फिर से अपने डेस्क पर बैठ गई और विक्रांत के काम को खत्म होने का इंतज़ार करने लगी। मिस पंछी, आज आप मेरे साथ होटल चल रही है? पंछी, जो कि इस वक्त अपना सर उठाकर बैठी थी, होटल का नाम सुनते ही उसका चेहरा झुक गया। सर, आई एम सॉरी, बट आज रूम नंबर और होटल का नाम आपको मैसेज कर दिया जाएगा, पहुंच जाना, कहकर केबिन से निकल गया। कहाँ पंछी का ऑफिस खत्म हो गया था और टैक्सी का इंतज़ार कर रही थी। जब विक्रांत अपनी कार में बैठ रहा था, वह पंछी को लिफ्ट देने के लिए पूछता। उससे पहले ही एक लड़का आया। दोनों एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं और पंछी उसके बाइक पर बैठकर उसके साथ चली गई। इंटरेक्ट वेरी इंटरेस्टिंग, वह कर विक्रांत अपनी गाड़ी में बैठ गया। अपने घर ना जाकर विक्रांत होटल के कमरे में जाता है। वह पंछी का इंतज़ार कर रहा था। उसने घड़ी देखा, पंछी के आने का टाइम हो गया था। उसने शराब की बोतल खोली और पीने बैठ गया। उसकी ड्रिंक अभी ख़त्म भी नहीं हुई थी कि उसके दरवाजे को खोलते हुए पंछी कमरे में आती है और अभी अपने फॉर्मल कपड़े में थी। क्या बात है, आज आप घर नहीं गई? नो सर। उसने अपने हाथ में पड़े हुए पर्स को टेबल पर रखा। अपने स्कार्फ को निकालकर टेबल पर रखते हुए बोली, सर कल लास्ट डेट था हमारे एग्रीमेंट का। तो क्या हुआ? तुम्हें अपनी कीमत मिल जाएगी। नहीं सर,
बात यह नहीं है, मैं इस कॉन्टैक्ट को कंटिन्यू नहीं करना चाहती। क्या हुआ, पैसे कम है? अपनी कीमत बढ़ाना चाहती हो? विक्रांत ने उसे इस तरह से देखा मानो वह कोई सामान हो। नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं है। अब तक पंछी की बात खत्म भी नहीं हुई थी कि विक्रांत उससे बालों के क्लच को निकालकर अलग कर देता है। अब तक उसका बाल बंधा हुआ था, वह खुलकर उसके कमर के नीचे तक बिखर गया। उसके लंबे बाल उसके चेहरे को दोनों तरफ से ढल रहे हैं। सिद्धांत उसके बालों से खुशबू को अपने अंदर लेते हुए कहता है, तुम्हारी खुशबू कुछ तो अलग है। उसने गहरी सांस ली। तुम कितने पैसे चाहती हो? मित्रों, ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो संभालने के लिए धन्यवाद।